बहुत ज़्यादा चीखने की आवाज़ आती है एक दूर से। वो चीखती हुई ना वो लड़की की आवाज़ आ रही होती है। कहते हैं हम सारे एकदम से घबरा जाते हैं कि ये क्या हो गया? कि कोई मतलब कुछ देखता नहीं है, कोई सोचता नहीं है, सारे ना एकदम से बाहर को भागते हैं, इंक्लूडिंग सबसे बड़ी जो दादी होती है वो भी साथ में ना ऐसे करके अपनी साड़ी का रैप करके भागती हैं। बाहर जाते हैं तो ना साथ में वो कहते हैं घर ना अकेला मत छोड़ो कि तू रुक जा पीछे, है ना? तो जो छोटी वाली बहन जिसने हमको स्टोरी भेजी है वो वहाँ पे रुक जाती हैं। तो इंक्लूड मतलब